चहा पिण्यासाठी गेलेल्या तरुणाला बेदम मारहाण करत गळ्यातील गुन्हा दाखल करण्यास टाळाटाळ संपूर्ण घटना सीसीटीव्हीत कैद गुरुवारी पहाटे चहा पिण्यासाठी गेलेल्या तरुणाच्या गळ्यातील चेन बघून तीन तरुणांनी अंगावर थुंकून एका तरुणाला बेदम मारहाण करत सोन्याची चेन लंपास केल्याची घटना उल्हासनगर शहरात घडली आहे शंकर ढकने आणि त्यांचे मित्र गुरुवारी पहाटे कॅम्प नंबर तीन परिसरात चहा पिण्यासाठी गेले होते त्याच हॉटेलमध्ये अनुराग विश्वकर्मा मयूर दिवरे आणि एक अनोळखी तरुण अंधधून दारूच्या नशेत बसलेले होते अनुराग विश्वकर्मा याने शंकर ढकणे याच्या अंगावर थुकून जाणून बुजून भांडण करून शंकर याला तीन जणांनी बेदम मारहाण केली एवढंच नाही तर शंकराच्या गळ्यातील तीन तोळ्याची सोन्याची चेन मयूर देवरे यांनी लंपास केल्याचा आरोप शंकर याने लावला आहे ही संपूर्ण घटना चहाच्या हॉटेलमध्ये लागलेल्या सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यात कैद झाली दरम्यान शंकर यांनी मध्यवर्ती पोलीस ठाण्यात तक्रार दाखल करण्यासाठी केला असता पोलिसांनी तक्रार न घेता फक्त एनसी दाखल करत चालढकल केली त्यामुळे पोलिसांच्या तपासावर संशय व्यक्त केला जातोय शंकर रमेश है और आ, मैं गया था सत्रह से साढ़े चार पांच बजे के दरमियान चाय चाय चा, चा, पीने के लिए तो वही हिसाब से वो लड़के पर थे बहुत नशा किया हुआ था उन्होंने उनकी नजर मेरे चेन पे पड़ी और वो हिसाब से तो उन्होंने झगड़ा करना ऐसा स्टार्ट किया तो उल्टी वगैरह कर रहे थे नशे में तो उन्होंने थूका हम लोगों पे तो हमारे दोस्त मेरे दोस्त ने समझाया उसे कि बाबा ऐसे क्यों थूक रहा है तू तो नहीं समझा वो गाली दे रहा अपने दोस्तों की कितु इन लोग के आँखें देख लूंगा तो ऐसा दादागिरी कर रहे थे उनका नजर मेरे चेन पे ही था तो वही ऐसा झटापटी हुआ वही आप वीडियो में देख सकते हैं ये लड़का है वो और ये झटापटी यहाँ पर हुआ तो उसका ही जो फ्रेंड है उन लोग के साथ में जो था मयूर दीवरे करके और अनुराग विश्वकर्मा और हितेश सिंह ये तीन लड़के थे इन्होंने वो चेन वो झटापटी में निकाल के वो अपने पॉकेट में डाल ली और वहां से चले गए मैं वही टाइम पे सेंट्रल पुलिस स्टेशन में गया लेकिन उन्होंने फिर मेरा एनसी दाखिल किया और जो हिसाब से मेरा चेन गया वो हिसाब से गुना दाखिल हुआ नहीं तो सेंट्रल पुलिस स्टेशन से यही है कि जो मेरा गया है, उसका मेरा गया उसका ये होना चाहिए वैसा गुना दाखिल होना चाहिए आप उन लोगों के नाम कैसे क्या जानते हैं उन लोग मैंने सीसीटीवी फुटेज निकाला था तो उसमें उसका जो गाड़ी का नंबर था वो आया वो गाड़ी के नंबर की वजह से मुझे सबके नाम पता था ये मेट्रो पूरा सीसीटीवी में कैद हो गया हाँ पूरा है इसमें वीडियो भी है ये पूरा सीसीटीवी में कैद है और तीन तोले सात ग्राम का चेन था मेरा और उसका मेरे पास बिल भी पड़ा है